आज मैं आपके साथ खांसी का ज़बरदस्त सिरप शेयर कर रही हूँ जिसे आप घर पे बना सकते हैं और चुटकियों में अपनी खांसी मिटा सकते हैं। इसके लिए मैंने यहाँ पे कुछ काली मिर्च के दाने लिए हैं, इसे कूट लेंगे, इसका बारीक पाउडर तैयार कर लेंगे। यहाँ पे मैंने 4 से 5 पीपली ली है जो कि एक मसाला होता है, आपको किसी भी किराना स्टोर पर मिल जाएगा। इसे भी कूट लेंगे और इसका पाउडर तैयार कर लेंगे। अब यहाँ पर इसके अंदर शहद मिला देंगे और ये हमारा बहुत ही बढ़िया सिरप तैयार हो गया। कितनी भी खांसी हो, बलगम हो, आप इसे जब लेंगे तो आपको बहुत ज़्यादा राहत मिलेगी और आपका बलगम जो है वो जड़ से ख़त्म हो जाएगा। इसे ट्राई करें और लिख के बताएं कैसा लगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।